नोकिया 4.2। इसका ऑर्डर 19 जनवरी 2020 में ऑर्डर किया जब ऑफ़र चल रहा था 4 दिन का। अब इसका अनबॉक्स करके देखते हैं। पैकिंग तो मस्त है। क्या क्या है। इस बार बबल रैप नहीं है, ये पेपर से। ये है इसका इनवॉइस 4.2। एंड्रॉइड 1 नोकिया 4.2। एकदम मस्त। ब्लैक कलर और कैमरा इसके साथ में, एक चार्जर, फाइव वोल्ट 1 एम्पियर। उसके बाद हेडसेट, यूजर मैनुअल, बस इतना ही है। इसका सिम इजेक्टर तो नहीं दिख रहा, कहाँ है? है अंदर छुपा है। एक सिम इजेक्टर, ये हो गया स्टार्ट। लेट्स गो। फिलहाल तो मैं स्किप करता हूँ।